अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो अशोक बस के फ़ॉल्ट के हवाले से है, जो कि एफडी और पीपी फ़ॉल्ट आ रहा है। इस फ़ॉल्ट का क्या मतलब है कि जब आपका स्टार्टर के ऊपर पावर आ रही है और आपका स्टार्टर नहीं एंगेज हो रहा, तब ये वाला फ़ॉल्ट आ रहा है। तो इसमें आप देखें, ऊपर से मैंने एसी ऑन की कमांड दी हुई है, स्विच ऑन है, लेकिन यहाँ पे ये सिग्नल आ रहा है। आप देखेंगे 2-4 सेकंड के लिए स्टार्ट का सिग्नल आता है, वो बैटरी की पावर को भी शिफ्ट कर रहा है, ऊपर का जो सोलेनॉइड है, लेकिन नीचे जो स्टार्टर यूनिट है वो नहीं घूम रही, उसके अंदर प्रॉब्लम है। तो अभी थोड़ी देर पहले एक भाई ने पूछा था, तो उसके लिए ये वीडियो है।